में चाहिए भाई, तुम ले लो 20 का। हाँ वैसे कच्चा प्याज डालना भैया, और सॉस और म्यूनीस थोड़ा ज़्यादा डालना। कितना प्राइस होता है प्याज का? 60 रुपये का। और म्यूनीस हरी चटनी। एक चिली पनीर टिक्का रोल और एक सिंगल एक चिकन रोल। क्या कर रहे हो भाई तुम? पे खराब कर रखी है भाई दबा रहे हो यार तुम। नहीं आए तुम हमारी खराब कर रहे हो यार। कितना हो गया? 100 हो गया। देखिए अब तो नहीं कर रही है भाई। बना दो मैं एक ठीक है। इसी के ऊपर बना दोगे क्या? नहीं वहीं बनेगा ना। वहाँ रखोगे ना तो मेरे को बता देना, वहाँ चले जाऊँगा। भैया दे दो क्या? चिल्ली पनीर। एक हाथ से उस हाथ से, हाँ